पूरे हिंदुस्तान में एक सिस्टम है कि नोटिस दी जाती है. इट्स नॉट ओनली द लॉ ऑफ नेचुरल जस्टिस बट इट्स ऑफ द लॉ ऑफ द लैंड दैट यू हैव टू गिव अ नोटिस. ये बताएं कौन सी नोटिस कहाँ ये दे रहे हैं. चलो अमीर लोगों को तो फिर भी नोटिस देते हैं. ये दिल पर हाथ रखकर करें, जिन गांव में ये गए हैं वो 3 मरला 4 मरला वालों के पीछे किसी को नोटिस दी है. आखिरकार हर एक को हक बनता है कि वो एटलीस्ट अपने कागज तो देख ले. आके आना और बुलडोज करना, ये जो है ये मुझे नहीं लगता है कोई तरीका. बट द बिगेस्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द गवर्नमेंट. डू दे वांट टू रिट्रीव लैंड और डू दे वांट टू ह्यूमिलिएट द पीपल ऑफ कश्मीर. मुझे लगता है ह्यूमिलिएशन इज मोर इंपॉर्टेंट फॉर देम कि एक 500-200 पुलिस का दस्ता हो, रेवेन्यू ऑफिसर 50-60 हों, फिर हमारे जर्नलिस्ट भाई पहले आ गए होते हैं, फिर मार्केटिंग ऑफ इमोशंस. हमारी माएँ बहनें रो रही होती हैं, छोटे बच्चे 5-6 साल के उनको घर से निकालते हैं. व्हाट नॉनसेंस इज दिस. व्हाट आर दे डूइंग. क्या हिंदुस्तान में कर रहे हो वो आप इधर भी करो. वहाँ आपने सारी वो लैंड जो है वो रिट्रीव की है. वहाँ किसी के पास कोई लैंड नहीं है. या हमारे एलजी साहब हैं, ये यूपी में हैं, क्या यूपी में सारी लैंड ले ली. अब यहाँ आके कोई ये नहीं. और सबसे बड़ी बात है, आई थिंक दिस गवर्नमेंट शुड अंडरस्टैंड दैट एट द एंड ऑफ द डे इट इज अ मेकशिफ्ट टेम्पररी अरेंजमेंट. दे शुड लीव सम बिगर डिसीजंस टू द न्यू इलेक्टेड गवर्नमेंट. आई अपील टू माई प्राइम मिनिस्टर कि मुझे गलत फहमी थी कि आप हम सबके प्राइम मिनिस्टर हैं. प्लीज मुझे बताइए मेरा प्राइम मिनिस्टर कौन है. उन गरीबों का कौन प्राइम मिनिस्टर है जिनको आप बुलडोज कर रहे हो. और मजे की बात एक और है, ये मैक्सिमम एनक्रोचर्स 90% मुसलमान हैं. 95% एनक्रोचर्स मुसलमान हैं. 2-4 को डाल दिया दिखाने के लिए, बाकी सब मुसलमान हैं. हमारा प्राइम मिनिस्टर कौन है. हमारी ये गलतफहमी दूर करें ना. हमारा एलजी कौन है. यू कांट डू दिस. और ऐसा नहीं है, ये जो भी लोग कर रहे हैं एक कबाल है ऑफिसर्स का. 5 हैं, 7 हैं, 8 हैं जो इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ भी हैं, इलेक्शन वालों के खिलाफ भी हैं. बड़े लैंड ओनर्स के खिलाफ कर रहे हैं, हमें कोई उसमें आपत्ति नहीं है. वी हैव नो ऑब्जेक्शन. जो बड़ा लैंड ओनर है उसके पास इतना पैसा है, वो कल वकील लाएगा और सारा लैंड वापस लेगा. ये भी लिख लेना. मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूं आज ये जितने अमीर लोग हैं एक एक अपनी जमीन वापस ले लेगा. मरेगा गरीब वहां, ये याद रखना. बुलडोजर इज नॉट समथिंग दैट इंडिया शुड बी रिप्रेजेंट विद इन कश्मीर. India should be represented by compassion, by love and by affection. I don't think the best thing of Indianness in Kashmir should be bulldozer. That is the last thing that we should see.